बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कोविड-19 से रिलेटेड एक न्यू स्टडी के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको एक बुक के हवाले से एक चीज़ बता दूं जो कि 2011 या 12 की बुक है। इस बुक का नाम था द आईसीयू बुक, जो कि पॉल मेरिनो ने लिखी थी। अब इस बुक के अंदर क्या चीज़ थी कि ऐसे पेशेंट जो कि कोविड मतलब वेंटिलेटर के होते हैं, वेंटिलेटर पे होते हैं, जिनको सांस की नाली का मसला है या उसके फेफड़ों का मसला है, उसके अंदर रेशा वगैरह है, लंग्स कोलैप्स हैं या फिर बंद लंग्स जो है बंद होने का ख़तरा है, तो उसके अंदर एक दवाई को यूज़ किया जाता है जिसका नाम है एन एसिटाइल सिस्टीन। इस बुक के अंदर ये चीज़ लिखी हुई थी जो कि अमूमन अगर हम उसकी बात करें तो ये जो एन एसिटाइल सिस्टीन है ये अमूमन म्यूकोलेटर सैशे के नाम से आती है। इसके सैशे भी आते हैं और अमूमन जो है इसका एक सिरप भी आता है, म्यूकोनाइल सिरप, जो कि शुगर फ्री होता है। ये यूज़ किया जाता है उन पेशेंट्स में जो कि वेंटिलेटर्स पे होते हैं। ये चीज़ उस बुक में 2011-12 में जो आई थी उसके अंदर ये चीज़ लिखा हुआ था। लेकिन अभी जो मॉडर्न स्टडीज़ हुई हैं, हम अगर हम उसकी तरफ आएँ जो कोविड के ऊपर हुई हैं, उसके अंदर ये चीज़ बताई गई है कि जो कोरोना के पेशेंट्स होते हैं उसके बाद जिनको कोरोना हुआ है और उसके बाद अगर नमूनिया उनको साथ में हुआ है, या वो लोग जो पे वेंटिलेटर्स पे हैं जिनकी जो है खून की नाली का मसला है, ना कि जो है लंग्स का इन्फेक्शन है, जिनका खून की नाली का मसला है या फिर जो कि ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से होता है, यानी उस जो है खून की नाली के अंदर क्लॉट्स बन जाते हैं, थ्रोम्बॉय बन जाते हैं, तो उन पेशेंट्स के अंदर जो है अमूमन इस दवाई को यूज़ किया जा सकता है, जो कि जिसका नाम मैंने अभी आपको बताया, एन एसिटाइल सिस्टीन। एन एसिटाइल सिस्टीन जो है बेसिकली एंटी कोगुलेंट के तौर पे काम करती है और ये जो है उस क्लॉट को जो है तोड़ती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट दवाई है, बहुत ज़्यादा लंबे अरसे से ये यूज़ की भी जा रही है, लेकिन इस जो मॉडर्न स्टडी है इसने इस बात को शो किया जो कि उस बुक के अंदर लिखा हुआ था। ये अमूमन एन एसिटाइलसिस्टीन बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है उन स्ट्रोक्स के पेशेंट में भी जिनके अंदर क्लॉट्स वगैरह बन जाते हैं। आई होप कि आपको ये न्यू स्टडी जो कोविड-19 से रिलेटेड थी, आपको एन एसिटाइलसिस्टीन वाली आपको काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो आप लाजमी से इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस इन्फॉर्मेशन के बारे में आगाही हो। चैनल पे न्यू है या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि इस तरह की कोविड-19 से रिलेटेड मैं इस चैनल पे वीडियोस लाता रहता हूं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होंगी। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आपने सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो करना है तो आप कर सकते हैं, आपको लिंक्स मिल जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट इसी तरह के किसी और इंटरेस्टिंग रिसर्च या वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।